समक्ष एक वीडियो प्रस्तुत करने वाला हूँ, जिसका वीडियो है उसका मदरबोर्ड का नाम है 280G2 MT माइक्रो टावर का पीसी का मदरबोर्ड है। इसमें जब भी हम रैम प्रोसेसर वगैरह सब कुछ लगाते हैं, बदल के देख लेते हैं, फिर भी ये बीप साउंड करता रहता है। देखिए बीप करता रहेगा, डिस्प्ले नहीं आएगा। एक देखेंगे तो एक बीप आएगा, यहाँ से सुनिए। तो इस इशू को हम कैसे रिज़ॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे? तो देखिए यहाँ पे ये आईसी है बहुत सारी, यहाँ पे मैंने चेंज कर लिया, बट इसका आपको कोई सॉल्यूशन नहीं मिल, इसका कोई भी रिज़ल्ट नहीं मिलेगा क्योंकि ये ख़राब नहीं है। और यहाँ पे भी, और ये कोर आईसी भी चेंज कर लिया, और ये ग्राफिक सेक्शन का भी हमने चेंज कर लिया, बट सेम इशू है, हमारा काम नहीं कर रहा है। और पीसीएच भी हमारा ओके, इनकी इम्पीडेंस भी ओके है। तो इस केस को कैसे सॉल्व करते हैं आइए जानते हैं। ठीक है, सबसे पहले आपके पास मीटर का होना अनिवार्य है, अदरवाइज़ आप इसको डायग्नोस नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक रैम स्लॉट के पास दो रेजिस्टेंस लगे होते हैं। देखिए एक यहाँ पे ये कैपेसिटर है, और इसके बगल में यहाँ पे इसकी वैल्यू चेक करिए। इसकी वैल्यू शिफ्ट हो गई होगी तो भी ये काम नहीं करेगा। तो आइए लाइव चेक करके जानते हैं कि क्या वैल्यू है। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे शॉर्ट कर देंगे इन दोनों पॉइंट को, ये हमारा डिस्प्ले 100% आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसको शॉर्ट करके देखते हैं क्या है रिज़ल्ट। ओके, या तो आपको इस सेम वैल्यू की रिप्लेस कर दीजिए, 0 वैल्यू की होती है वैसे, तो इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं आप। ठीक है, ये कैसे ख़राब होता है मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि ये रैम स्लॉट है, आप जैसे कि प्रॉपर रैम इंस्टॉल नहीं करेंगे, और या तो रैम में कोई शॉर्टिंग होगा, उसके वजह से भी ये क्या होता है, ओपन हो जाता है, जिसकी वजह से आगे की कोई सर्किट या और भी ख़राब ना हो, प्रोसेसर वगैरह। ठीक है, तो ये जितने भी कैपेसिटर है, इसको आपको वापस यहाँ पे रिस्टोर कर लेना है। देन कुछ भी आपको एक्टिविटी नहीं करना, सीधा यही रेजिस्टेंस आप बदलिए, अदरवाइज़ आपका मदरबोर्ड क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा। आपको परेशान रहेंगे, कोई वैल्यू उसका, कोई भी रिज़ल्ट आपको प्राप्त नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए चेंज करके हम रिज़ल्ट को प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो देखिए फ़िलहाल इस हम रेजिस्टेंस को चेंज करने वाले हैं, फिर आपको लाइव वीडियो हम डिस्प्ले ला के दिखाने वाले हैं। तो फ़िलहाल अभी चेक कर लेते हैं कि हमारा कोई भी डिस्प्ले वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें VGA प्लग इन कर देंगे और ऑन करके देख लेंगे। ठीक है, तो सब कुछ यही है। मैंने बायोस भी रिप्लेस किया, बट इसका कोई भी यहाँ पे हमें रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बीप कर रहा है हाथों हाथ। ठीक है, और कोई भी हमारा डिस्प्ले वगैरह नहीं आएगा, हमारा ब्लैंक आ रहा है बिल्कुल। तो चलिए इसको हम हैंग करते हैं फ़ोन को और दिखाते हैं आपको डिस्प्ले। सो फ्रेंड्स, इसके लिए मैं कर दूंगा जूम आउट, जिसको आपको क्लियरली दिखाई दे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है कहाँ पे है, मैं दिखाना चाहता हूँ। तो रेजिस्टेंस की जो हमारी सेक्शन है वो आप देखेंगे, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू है। ठीक है, तो अभी हमारे पास मैग्नीफायर नहीं है, तो और भी अच्छे से विजिबिलिटी हमारी मिलती। ठीक है, तो फ़िलहाल हम क्या करेंगे, इस रेजिस्टेंस को निकालेंगे। ठीक है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, ये देखिए ध्यान से, यहाँ से निकालते हैं। ओके, और दूसरे बोर्ड में भी आपको दिखा दूँगा कि क्या है इम्पीडेंस। ओके, तो रेजिस्टेंस हमारा निकल गया, और रेजिस्टेंस को भी आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पे निकाल दिया। ठीक है, ये देखिए रेजिस्टेंस। ओके, तो इसके लिए आपको करना क्या है, ये ऐसे बोर्ड लेना है आपको, सेम रिजेक्शन जिसका PCH वगैरह शॉर्ट हो। तो देखेंगे आप रैम स्लॉट, तो रैम स्लॉट के नियर बाई देखिए यहाँ पे ये कंपोनेंट है, जैसे मैंने निकाला था। ओके, ये इसके बाजू में कंपोनेंट है, ये देखिए ये रहा कंपोनेंट, इसको आपको चेक करना है। ओके, तो चलिए चेक करते हैं कि कितना इम्पीडेंस आता है, कितनी वैल्यू है इसकी, क्या है। तो इसको हम चेक करेंगे तो बीप आना चाहिए। देखिए मैंने चेक किया तो 0.8 आ रहा है, यानी कि हमारा रेजिस्टेंस ओके है। अब चलिए हम वो मदरबोर्ड में डोनर बोर्ड पे फिक्स कर लेते हैं, लगा देते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ से निकालता हूँ सीधा, और यहाँ पे फिक्स कर देता हूँ। ओके, अगर एक आपके पास रेजिस्टेंस नहीं है तो इसके लिए आपको निश्चिंत रहना है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी जगह पे आप डायरेक्ट जंपर भी कर सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल हमने इसको
लगा लिया है, अब थोड़ा सा सोल्ड कर लेते हैं। ठीक है, सोल्डरिंग हो गई है। थोड़ा सा और समय लगेगा, थोड़ा सा इसको अलाइन कर लेते हैं, नहीं तो ये क्या होता है कि जैसे आप शोल्डर टच करेंगे वो इसकी अलाइनमेंट ओके। तो यहाँ देखेंगे तो ये हमारा क्या है, ये रेजिस्टेंस यहाँ पे शोल्ड हो गया। ओके, ठीक है, ये हमने शोल्ड कर लिया। और थोड़ा सा और हम क्या करेंगे, रीअलाइन कर लेंगे इसको। ये देखिए प्रॉपर लग चुका है। ठीक है, चलिए अब हम इसे क्या करते हैं, ऑन करके देखते हैं डिस्प्ले। ओके, तो हमने ये अब जूम आउट कर देते हैं हाथों हाथ। ओके, और उसके बाद से हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा हम वाइड एंगल पे देखेंगे। ठीक है, तो हमने वीजी वगैरह सब कुछ कनेक्ट कर लिया। अब ऑन करते हैं, अब देखते हैं डिस्प्ले। ओके, तो देखिए ऑन किया, कोई भी बीप नहीं आया, तो थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं, वेट करते हैं। ओके, तो हमारा डिस्प्ले आना चाहिए। और दोबारा रिस्टार्ट हुआ और जो हमारा बीप का इशू था वो रिज़ॉल्व हो चुका है। और देखते हैं डिस्प्ले की, तो एक बार और ऑफ हो गया। तो ये क्या करेंगे, हम थोड़ा और इंतज़ार करेंगे क्योंकि हमने बैटरी निकाल रखी है सीमोस। ठीक है, तो 2-3 बार स्टार्ट हो चुका है क्योंकि पहले बीप कर रहा था कंटिन्यूसली, देन अभी रिस्टार्ट हो रहा है कंटिन्यू। तो देखिए डिस्प्ले भी हमारा आ चुका है। यहाँ पे देखेंगे तो कोर i5 6500 इसमें प्रोसेसर लगा है और डिस्प्ले भी आ चुका है। देखिए, तो यहाँ हमारा जो 6500 लगा है, ठीक है, और डिस्प्ले भी आ चुका है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, कंटिन्यू स्टेबल है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। ऐसे तमाम वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।